मौसम का जिक्र शुरू में ही करें। आंधी तूफान बारिश हुई खत्म, 18 घंटे बीत गए, लेस्को का तरसीली निज़ाम बहाल ना हो सका। 700 से जायद फीडर्स ट्रिप हुए, मुताद्दिद तार टूट गए। वसनपुरा, शालामार, मुगलपुरा, सदर, समनाबाद, जौहर टाउन समेत कई इलाके अब भी बिजली से महरूम हैं। शहरी पानी की बूंद बूंद को तरस गए, निज़ाम जिंदगी मफलूज हो चुका। बहाली का काम जारी है, तर्जमान लेस्को का ये कहना है। जी हाँ, अब्र रहमत शहरियों के लिए जहमत बन गई है। 700 से जायद फीडर स्ट्रिप कर गए हैं। इसी हवाले से बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं हमारे नुमाइंदगान। सबसे पहले बात कर लेते हैं, राना फहद हमारे साथ मौजूद हैं। राना फहद, बताइएगा, गुज़िश्ता सब आने वाले शदीद तूफान और आंधी से लेस्को का तरसीली निज़ाम दरहम बरहम हो गया है। क्या कोई हिफाजती इंतजाम नहीं किए जाते? जी बिल्कुल, ये गुज़िश्ता जो है वो शब जो तेज आंधी और बारिश आई, इसके बाद जो है वो लेस्को का तफसीली निज़ाम जो है वो शदीद मुतासर हुआ है। सिस्टम जो है वो दरम भरम होकर रह गया है। 700 से जायद जो है वो इस आंधी और तूफान के बाद फीडर्स लेस्को के ट्रिप हुए, जिनमें से ताहाल जो है वो 45 फीडर ताहाल बंद है। 18 घंटे से जायद का जो है वो वक्त गुजर गया है, मगर ताहाल मुकम्मल तौर पर लेस्को का सिस्टम जो है वो बहाल नहीं हो सका। लोगों को जो है वो शदीद परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। कल जो है वो अफ्तार का वक्त था और जो है वो बिजली गई, और आज जो है वो लोगों ने सहरी भी जो है वो अंधेरे में की, और अभी तक जो है वो मुतअद्दिद इलाके बिजली से महरूम है। शदीद परेशानी का सामना है, शदीद गर्मी है, गर्मी के बायस जो है वो बिजली भी नहीं है, और बिजली के बायस जो है वो पानी की भी शदीद किल्लत का लोगों को सामना है। मुख्तलिफ इलाकों में जो है वो लोग दूर दराज के इलाकों से जो है वो पानी भरकर लाने पर मजबूर है, जबकि लेस्को इंतजामिया का कहना है कि सिस्टम जो है वो मुतासर हुआ था। तेज आंधी के बायस मुख्तलिफ इलाकों में जो है वो दरख्त गिरे, साइन बोर्ड गिरे, और इनसे जो है वो लेस्को की मेन लाइंस जो है वो डिस्टर्ब हुई और उनके डैमेज हुई। ताहम लेस्को का फील्ड स्टाफ जो है वो ताहाल इस जो है वो अमल में मसरूफ है, बहाली के अमल में मसरूफ है। जल्द ही जो है वो तमाम का तमाम इलाका जो है वो बहाल कर दिया जाएगा। जी ठीक है, राना फहद साथ रहिएगा। सिबगतुल्लाह चौधरी की जानिब चलेंगे। सिबगतुल्लाह, बताइएगा, आंधी तूफान बारिश शिद्दत रही काफ़ी रात, लेकिन अभी तक उसके नुकसानात सामने आ रहे हैं। आप बताइए क्या क्या नुकसानात सामने आए हैं मजीद? जी बिल्कुल, लेस्को की जानिब से सारा साल ही बिजली के ट्रांसमिशन सिस्टम को, उसके तरसीली निज़ाम को बेहतरी के, उसकी अपग्रेडेशन के दावे किए जाते हैं, लेकिन शदीद आंधी और तूफ़ान के नतीजे में लेस्को का जो तरसीली निज़ाम है वो बुरी तरह नाकाम हो गया, और इसकी वो सारे दावों की कलाई खुल गई है। इस वक्त लेस्को के रात तूफ़ान और आंधी के नतीजे में करोड़ों रुपए का नुकसान हुआ है। बिजली के तार टूट गए हैं। 220 केवी ग्रिड से जो 11 केवी लाइन्स हैं उनके ऊपर दरख्त गिरने से लाइनें टूट गई हैं, जबकि पोल टेढ़े हो गए हैं, और इब्तदाई तौर पर करोड़ों रुपए के नुकसान का तखमीना लगाया गया है, जिससे ये जाहिर होता है कि लेस्को की तरसीली निज़ाम बोसीदा है और वो थोड़ी सी आंधी और तूफ़ान बर्दाश्त नहीं कर सका। दूसरी जानिब बार बार ट्रिपिंग से घरेलू सार्फिन का बिजली का सामान भी जल गया है, और करोड़ों रुपए का नुकसान सार्फिन का भी हुआ है, जिसके बार बार ट्रिपिंग के नतीजे में फ्रिज, एसी, एयर कंडीशन और का सामान भी जल गया है। इस हवाले से लेस्को के टेक्निकल काम का ये कहना है कि ओवरहेड ब्रिज में आंधी और तूफ़ान को एक ख़ास हद तक बर्दाश्त करने की साहियत होती है, ताहम रात वाला आंधी और तूफ़ान इंतहाई शदीद था, जिसके नतीजे में इब्तदाई तौर पर आप हमारे साथ ही मौजूद रहेगा। बिजली की बंदिश के बायस सरकारी दफातर में भी अंधेरे छाए गए। CCPO ऑफिस में रात से बिजली गायब है। पुलिस लाइन हेडक्वार्टर्स की बिजली भी सुबह से बंद है। इसी हवाले से बात करने के लिए हमारे साथ चीफ रिपोर्टर मुजाहिद शेख ने भी हमें ज्वाइन किया है। मुजाहिद शेख, बताएगा, रात गए से CCPO ऑफिस में भी बिजली नहीं है? हाँ जी बिल्कुल, जिस तरह ही रात आंधी और तूफान का मौसम हुआ तो CCPO ऑफिस, जहां पर CCPO लाहौर बैठते हैं, और SSP एडमिन और SSP डिसिप्लिन के अलावा SP सिविल लाइन ऑपरेशन जो है उनका भी दफ्तर मौजूद है, वहां पर भी रात से बिजली नहीं है और जनरेटर पर जो है वो गुजारा किया जा रहा है। इसके साथ साथ पुलिस लाइन किला गुजर सिंह जो है वहां पर भी सुबह से बिजली नहीं है और जनरेटर चलाया जा रहा है, और SSP जो इन्वेस्टिगेशन है, जो हेडक्वार्टर SSP इन्वेस्टिगेशन का तमाम का दफ्तर जो है वहाँ वो भी सुबह से बिजली गायब है, और DIG ऑपरेशन और IG पंजाब के ऑफिस में रात गए बिजली बंद रही और सुबह जो है कुछ देर पहले ही बहाल की गई है। और जिन दफातर में बिजली है, जनरेटर है, वहाँ पर जनरेटर का इस्तेमाल किया जा रहा है, और जहाँ पर जनरेटर मौजूद नहीं है वहां पर जो है वो काम मुजाहिद शेख साथ रहेगा। मजीद तफसीलात भी अभी जानेंगे। जरा ये भी जान लें कि हाई कोर्ट की क्या सूरत हाल है।
हाईकोर्ट रमजान में बिजली की गैर एलानिया लोड शेडिंग के खिलाफ दरखास्त पर समाअत की गई। अदालत ने वजारत पानी बिजली के जिम्मेदार अफसर को जाती हैसियत में तलब कर लिया है। इस बारे में उमर शाकिर हमें आगाह करेंगे। उमर शाकिर, बताइए, अफसरान को भी जाती हैसियत में अब तलब किया जा रहा है। आज बिजली की गैर एलानिया लोड शेडिंग के खिलाफ सरकार दरख्वास्त पर समाअत की है और अदालत ने वजारत पानी बिजली के जिम्मेदार अफसर को आइंदा समाअत पर जाती हैसियत में पेश होने का हुक्म दिया है। गुज़श्ता समाअत पर अदालत ने वफाकी हुकूमत और बिजली की तस्लीमकार कंपनियों से जवाब तलब किया था, ताहम वफाकी हुकूमत की जानिब से अदालत में जवाब दाखिल नहीं करवाया जा सका। अदालत ने वफाक और पंजाब को मोहलत देते हुए जवाब दाखिल करवाने के जाती हैसियत में अफसरान को तलब किया गया है। बहुत शुक्रिया उमर शाकिर, सबगतुल्लाह चौधरी, राना फहद और चीफ रिपोर्टर मुजाहिद शेख हमें आगाह कर रहे थे। बहुत शुक्रिया।